हेलो दोस्तों, वेलकम टू शुभम रिव्यू। तो इस वीडियो में आपके साथ आज रिव्यू करने जा रहा हूँ बेस्ट रेफ्रिजरेटर के बारे में। एंड ये सारे रेफ्रिजरेटर के जो प्राइसेस भी रहेंगे वो अंडर 15,000 में आपको मिल जाएंगे। एंड आज मैंने जितने भी रेफ्रिजरेटर को सिलेक्ट किया है इनके बारे में मेरे को थोड़े रिसर्च करने पड़े, तब जाके मैंने इनके टॉप 5 लिस्ट बनाया है जिससे आपकी हेल्प हो सके। एंड ये सारे रेफ्रिजरेटर जो है ये सारे सिंगल डोज के रेफ्रिजरेटर हैं। एंड इनकी जो एनर्जी स्टार रेटिंग रहेगी ये आपकी 2 स्टार से लेके 4 स्टार की रेटिंग के बीच में रहेगा। ये तो दोस्तों, अगर आप लेना चाह रहे हैं बेस्ट रेफ्रिजरेटर एंड आप डिसाइड नहीं कर पा रहे कि कौन सा ब्रांड या कौन सा मॉडल आपके लिए सही रहेगा या किस टाइप का आपके लिए सही रहेगा एंड उसमें कितनी वारंटी आपको मिलनी चाहिए या वो किस टेक्नोलॉजी के साथ आना चाहिए, तो इस वीडियो को आप आखिरी तक देखिएगा ताकि मैं आपके सारे डाउट्स को क्लियर कर सकूं। एंड जितने भी आज प्रोडक्ट के बारे में मैं रिव्यू करूंगा उनके बेस्ट बाय लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में जरूर मिलेंगे। वहां जाके आप इनके रीसेंट प्राइस एंड उनके कस्टमर रिव्यूज को भी पढ़ सकते हैं ताकि इससे आपकी और क्लैरिटी बढ़ जाए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जो नंबर 5 पे मैंने आपके लिए प्रोडक्ट रखा है वो है सैमसंग की तरफ से 192 लीटर का 2 स्टार फ्रिज। ये जो फ्रिज है ये आपका डायरेक्ट कूल रेफ्रिजरेटर है। ये इसमें आप विदाउट स्टेबलाइजर इसको आप ऑपरेट कर सकते हैं। इसमें आपको कोई फ्लक्चुएशन की प्रॉब्लम होगी नहीं। जैसे कि ये 192 लीटर का कैपेसिटी वाला फ्रिज है, ये आपका 2-3 मेंबर्स का जो फैमिली रहेगा उनके लिए ज़्यादा अच्छा सूटेबल रहता है। ये इसका जो कंपार्टमेंट है बहुत ही वेल मैनेज किया गया है, जिसमें आप बॉटल्स भी अच्छे खासे बड़े बड़े रख सकते हैं एंड उसको आप इजीली क्लीन भी कर सकते हैं। वो रिमूव करके उसको इजीली क्लीन कर सकते हैं ताकि आप हाइजीन का उसमें ध्यान रख सकें। एंड इसमें आपका टफ एंड ग्लास दिया गया, जो स्लैब्स रहते हैं वो आपका जो स्लैब रहेगा 175 केजी लोड इसमें झेल सकता है, तो इसमें आप हैवी पैन को भी आराम से रख सकते हैं। इसमें आपका एक फ्रीज़र रूम भी दिया गया है जिसमें रैपिड कूलिंग दिया गया है, जिसमें अगर आपको फूड को बहुत जल्दी कूल करना है तो उसके अंदर रख के कूल कर सकते हैं। इसमें एक वेजी बॉक्स भी दिया गया है जहाँ पे वेजिटेबल रखते हैं, बहुत ही ज़्यादा स्पेशियस है वो। एंड इसमें एक गैस्केट दिया गया है जो कि एंटी बैक्टीरियल है। इसका जो प्राइस है वो अराउंड 11,790 रुपीज़ है एंड इसमें आपको 1 ईयर की वारंटी मिलती है। जो नंबर 4 पे मैंने आपके लिए प्रोडक्ट रखा है वो है सैमसंग की तरफ से 212 लीटर का 3 स्टार इन्वर्टर डायरेक्ट कूल फ्रीजर। ये रेफ्रिजरेटर डायरेक्ट कूल रेफ्रिजरेटर है जिसकी कैपेसिटी 212 लीटर की है। एंड अगर आप 3 to 4 मेंबर की फैमिली हैं तो उनके लिए मोर देन इनफ सूटेबल रहेगा। ये इसमें एक डिजिटल इन्वर्टर कंप्रेसर दिया गया है जो कि ऑटोमेटिकली कूलिंग को एडजस्ट करता है। जो सामान आपके फ्रिज में ज़्यादा रखा है तो उसके हिसाब से ये कूलिंग को एडजस्ट कर सकता है। एंड इसमें एक स्पिल प्रूफ टफ एंड ग्लास भी दिया गया है। जो स्लैब्स रहते हैं वो स्पिल टफ एंड ग्लास है, जो इसकी होल्डिंग पावर है 175 केजी की। एंड ये जो रेफ्रिजरेटर है विदाउट स्टेबलाइजर के वो भी वर्क कर सकता है, जिसमें अगर आपका इलेक्ट्रिक फ्लक्चुएट करता है आपके एरिया में तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आपको इसको विदाउट स्टेबलाइजर से यूज़ कर सकते हैं। एंड एस्थेटिक लुक के लिए इसमें बार क्रोम हैंडल दिया गया है जिसकी लुक बहुत ही अच्छी है एंड बहुत ज़्यादा कन्वीनियंट रहता है इसको ओपन करने के लिए। इसमें आप सोलार एनर्जी से भी इसको रन कर सकते हैं एंड इसको होम इन्वर्टर से भी रन कर सकते हैं। इसमें आपका एक क्लियर व्यू लैंप दिया गया है एंड इसका जो बैक है बहुत ही सेफ एंड क्लीन है। इसकी जो प्राइस है वो अराउंड 14,550 रुपीज़ है एंड इसमें आपको 1 ईयर की वारंटी भी मिलती है। जो नंबर 3 पे मैंने आपके लिए प्रोडक्ट रखा है वो है आपका वर्लपूल की तरफ से 190 लीटर का 3 स्टार रेफ्रिजरेटर। ये रेफ्रिजरेटर की कैपेसिटी 190 लीटर की है। ये सिंगल डोर का रेफ्रिजरेटर है एंड इसमें जो अगर आपके घर के पास पावर कट हो रहा है तो ये 9 आवर्स तक ये कूलिंग को रोक के रख सकता है ताकि आपको कोई इससे प्रॉब्लम ना हो। एंड इसमें जो इंसुलेशन की मटेरियल लगी है बहुत ही ज़्यादा हाई क्वालिटी की फोमिंग मटेरियल है एंड इसमें एक लैमिनार एयर फ्लो की भी टेक्नोलॉजी दी गई है। इसमें आपका एक बटन दिया गया है मैनुअल डिफ्रॉस्टिंग के लिए। अगर आपको फ्रीज़र में इसका बहुत ज़्यादा बर्फ़ जमा हुआ है तो उसको आप डिफ्रॉस्ट कर सकते हैं। एंड इसमें भी आपका एक एंटी बैक्टीरियल गैस्केट दिया गया है जो कि अंदर की हाइजीन को बहुत ही अच्छे से मेंटेन करके रखता है। इसमें एक क्विक चिल जोन दिया गया है जिसमें अगर आप कुछ आइटम रख रहे हैं तो उसको बहुत ही जल्दी उसको चिल करके रख सकता है वो। ये फ्रिज भी विदाउट स्टेबलाइजर के वर्क कर सकता है, इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। एंड इसमें अगर और कुछ बात करें तो इसमें आपका 2 लीटर के बॉटल स्टोरेज रख सकते हैं जो डोर के साइड में बॉटल का रहता है। एंड इसका जो प्राइस है 12,000 के अराउंड है एंड इसमें आपको 1 ईयर की वारंटी मिलती है। जो नंबर 2 पे मैंने आपके लिए प्रोडक्ट रखा है वो है हायर के तरफ से 195 लीटर का 4 स्टार रेटिंग वाला फ्रिज। ये रेफ्रिजरेटर आपका 195 लीटर का डायरेक्ट कूल रेफ्रिजरेटर है जिसमें आपकी 4 स्टार की रेटिंग मिलती है जो कि बहुत ही अच्छी बात है। एंड इसमें अगर आपको आइस क्यूब चाहिए तो अंडर 60 मिनट में आपको आइस क्यूब इसमें रेडी मिल सकता है। इसके और आइसिंग टेक्नोलॉजी इसमें दी गई है। इसमें बहुत ही ज़्यादा स्पेशियस वेजिटेबल बॉक्स भी दिया गया है एंड एक डिफ्रॉस्ट बटन दिया गया है जिसमें अगर आपके फ्रीजर में आइस जमे हुए हैं तो उसको आप ईजिली डिफ्रॉस्ट कर सकते हैं उस बटन की हेल्प से।
एंड अगर मैं इसके कुछ और फीचर्स के बारे में बात करूं तो इसमें भी आप विदाउट स्टेबलाइजर इसको ऑपरेट कर सकते हैं। आपको इसमें कोई स्टेबलाइजर लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। एंड इसमें जो इंसुलेशन दिया गया है बहुत ही ज़्यादा हाई ड्यूरेबल POF इंसुलेशन दिया गया है, जो कि इसमें थर्मल रिटेंशन रहता है एंड इसका जो अंदर का टेम्परेचर है उसको बाहर आने नहीं देता। एंड इसमें भी आपका टफ एंड ग्लास का शेल्फ दिया गया है। इसकी जो प्राइस है वो अराउंड 13,440 रुपीज़ है एंड इसमें भी आपको 1 ईयर की वारंटी मिलती है। जो नंबर फर्स्ट पे मैंने आपके लिए प्रोडक्ट रखा है वो है वर्लपूल की तरफ से 190 लीटर का 4 स्टार इन्वर्टर डायरेक्ट कूल फ्रिज। ये आपका 190 लीटर कैपेसिटी वाला फ्रिज है जिसमें आपका एक इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी भी दिया गया है। इसमें भी 9 आवर्स तक कूलिंग रिटेन करके रखता है। अगर आपके यहाँ पावर कट हुआ है तो फूड को आपको उसको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। एंड इसमें आपका इंसुलेटेड कैपिलरी टेक्नोलॉजी दिया गया है एंड इसमें एक लैमिनार एयर फ्लो भी दिया गया है जो रेफ्रिजरेंट फ्लो होता है उसके लिए। एंड ये जो रेफ्रिजरेटर है ये आपका होम इन्वर्टर से ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाता है एंड वो होम इन्वर्टर के पावर से भी रन कर सकता है। इंटीरियर में इसका डुअल LED लाइट्स दिया गया है जो कि अंदर में बहुत अच्छा खासा लाइट करके रखता है। एंड ये भी आपका स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन रहता है। इसमें इसमें आपका एक पेडेस्टल ड्रॉ दिया गया है जो एक्स्ट्रा स्टोरेज के लिए। इसकी जो प्राइस है 14,990 रुपीज़ है एंड 1 ईयर की वारंटी है। तो दोस्तों ये थे मेरे टॉप 5 लिस्ट बेस्ट रेफ्रिजरेटर के बारे में, वो भी अंडर 15,000। इस वीडियो से आपकी कोई भी किसी भी तरीके से हेल्प हुई हो या आपके कोई भी डाउट क्लियर हुआ हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ताकि इसी तरीके से मैं आपकी आगे भी हेल्प कर सकूं। सी यू नेक्स्ट।